الدين الخالد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم صامدون. محترم علماء کرام، بزرگوں اور دوستو، نوجوان ساتھیوں، پردہ نشین ماں اور بہنوں، پیارے بچوں، بینی پور کی اس مجلس، اس مسجد میں آج کی یہ دینی مجلس منعقد ہوئی. اللہ کی توفیق سے، ہمارے بعض نوجوان بھائیوں کی محنت اور کاوش سے، اللہ تعالیٰ اس کوشش کو قبول فرمائے اور جو باتیں آج کے اس پروگرام میں بیان کی گئیں یا میں بیان کروں گا، اللہ تعالیٰ ان اصلاحی باتوں پر کہنے والوں کو بھی اور سننے والوں کو سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین. میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بہت سارے کام کرنے کی صلاحیت دی ہے. انسان زندگی میں بہت سارے کام کرتا ہے، انہی میں سے ایک کام ہے رونا. انسان روتا ہے، انسان جب دکھ میں ہوتا ہے، پریشانی میں ہوتا ہے، غم میں ہوتا ہے، تو انسان کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں. یہ جو رونا ہے، یہ انسان کے دل کی نرمی کی علامت ہے. جب انسان کا دل بہت سخت ہو جاتا ہے تو پھر آنسو خشک ہو جاتے ہیں، پھر آنکھوں سے آنسو نہیں نکلتے. قرآن کریم کے پہلے پارے میں اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کا ذکر کیا. بنی اسرائیل بڑی فسادی قوم تھی، بڑی نافرمان قوم تھی. اللہ نے بہت ان کو چھوٹ دی اور انہوں نے ہر مرتبہ اللہ کی چھوٹ کا ناجائز فائدہ اٹھایا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کی حرکتوں کا ذکر کرنے کے بعد فرمایا، ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة. اے یہودیو، اے بنی اسرائیل،
गुनाह करने की वजह से, अल्लाह की नाफरमानियां करने की वजह से तुम्हारे दिल सख्त हो गए, इतने सख्त हो गए, फहिया कल हिजारती औ अशद कसवा, पत्थर से भी ज्यादा तुम्हारे दिल सख्त हो गए। व इन मिन अल हिजारती लमा यतफज्जरु मिन गुलनहार, क्योंकि पत्थर भी कुछ ऐसे होते हैं कि उन पत्थरों के अंदर से नहरें बहने लगती हैं, नदियां बहने लगती हैं। कुछ पत्थर ऐसे होते हैं लमा यशक्ककु फयखरुजु मिनहुल मा, वो पत्थर फट जाते हैं, उनके अंदर सुराख हो जाता है, उनसे पानी रिस रिस करके निकलने लगता है। व इन मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, और कुछ पत्थर ऐसे भी होते हैं जो अल्लाह के खौफ से झुक जाते हैं, नरम पड़ जाते हैं। लेकिन ऐ इंसानों, ऐ यहूदियों, ऐ बनी इसराइल के लोगों, तुम्हारे दिल तो इतने सख्त हो गए कि तुम्हारे दिल उन पत्थरों से भी ज्यादा गए गुजरे हैं। इंसान के गुनाहों की वजह से इंसान का दिल सख्त हो जाता है, और दिल जब सख्त हो जाता है तब आंखों से आंसू नहीं निकलते। कुरान करीम का 16वां पारा उठाइए, सूरह मरियम की आयात है। अल्लाह ने अपने पैगंबरों का जिक्र किया, हजरत जकरिया का जिक्र किया, हजरत ईसा का जिक्र किया, हजरत इब्राहिम का जिक्र किया, हजरत मूसा का किया, इस्माइल का किया, इदरीस का किया, नूह अलैहि सलाम का किया, मुख्तलिफ नबियों का जिक्र किया अल्लाह ने। इन नबियों का जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला ने इनकी पहचान बताई, इनकी एक सिफत बताई। इज़ा तुतला अलैहिम आयातुर रहमान खर्रू सुज्जदन व बुकिया, हमारे इन पैगंबरों के ऊपर, हमारे इन रसूलों के ऊपर, हमारे इन नबियों के ऊपर जब कुरान की आयतें या उनकी आसमानी किताब की आयतें, रहमान की आयतें जब उनके ऊपर पढ़ी जाती थी, जब अल्लाह तबारक व तआला की आयतें उनके सामने पढ़ी जाती थी, खर्रू सुज्जदन व बुकिया, तो वो रोते हुए अल्लाह की बारगाह में सजदे में गिर जाते थे। ये ईमान वाले की पहचान, कुरान करीम को सुन करके आंखों से आंसू आ जाए। मेरे भाइयों, हम सब जरा अपने दिल को टटो लें। कुरान तो वही आज हमारे पास है जो 1400 साल पहले था, कुरान तो वही है ना। लेकिन आज कुरान सुनकर और कुरान पढ़कर हमारे दिल में तो कोई इनकलाब नहीं आता, कोई तब्दीली नहीं आती, आंखों से आंसू नहीं आते। क्यों? क्योंकि दिल हमारे सख्त हो गए। वरना कुरान के अंदर ये एजाज आज भी है कि कुरान को सुना जाए तो आंखों से आंसू बह पड़े। अरे हम तो मुसलमान हैं, अल्लाह ने कुरान में नसारा के बारे में फरमाया, ईसाइयों के बारे में फरमाया। कुरान के 6 पारे की आखिरी आयत देखो, लतजिदन्न अशद्दन नासी अदावतल लिल्लजीन आमनुल यहूद वल्लजीन अशरकू, ईमान वालों के सबसे बड़े दुश्मन तुमको यहूदी मिलेंगे और मुशरिक मिलेंगे। وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى, और ईमान वालों से करीब लोग तुम्हें ईसाई मिलेंगे जो अपने आप को ईसाई कहते हैं। ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ, ये ईसाई क्यों तुमसे करीब होंगे? क्योंकि उनके अंदर उलमा होंगे, उनके अंदर राहिब लोग होंगे, और वो तकब्बुर नहीं करेंगे, वो घमंड नहीं करेंगे। वईजा समिउ, अब यहां से 7वां पारा शुरू हो रहा है, वईजा समिउ मा उन्ज़िल इलर रसूल तरा आयुनहुम तफीदु मिनद्दम मिम्मा अरफू मिनल हक्की, और उन ईसाइयों के पास जिनके दिल में नरमी है, जब उनके सामने कुरान की आयतें पढ़ी जाती हैं, जब अल्लाह तबारक व तआला की आयतें उनके सामने पढ़ी जाती हैं, तरा आयुनहुम तफीदु मिनद्दमई, तो कुरान की आयतों को सुनकर के उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, वो रोने लगते हैं। मिम्मा अरफू मिनल हक, क्योंकि वो हक को पहचान लेते हैं। यकूलूना रब्बना आमन्ना फक्तुबना माशाहिदीन, और कुरान को सुनकर के वो कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हम भी इस किताब के ऊपर ईमान लाते हैं। नजाशी का दरबार था, नजाशी हबशा का बादशाह था, उसने मुसलमानों को बुलाया कि तुम्हारे खिलाफ एक रिपोर्ट मिली है कि तुम लोग ईसा अलैहि सलाम को नहीं मानते, हजरत मरियम को नहीं मानते। हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह ताला ने मुसलमानों के नुमाइंदा बनकर के खड़े हुए और इसी सूरह मरियम की तिलावत वो करने लगे। और सूरह मरियम अल्लाह अकबर कुरान की ऐसी सूरत है,
जिसको अगर अच्छे अंदाज में पढ़ा जाए तो रोंगटे, जिसको अरबी नहीं आती उसके रोंगटे खड़े हो जाते भाई साहब, जिसको माना नहीं मालूम, जिसको मतलब नहीं मालूम। सूरह मरियम के अंदर एक अजीब अट्रैक्शन है मेरे भाई। हजरत जाफर तैयार रजी अल्लाह तआला ने जब सूरह मरियम की तिलावत करनी शुरू की, हजरत मरियम के हामिला होने का जिक्र है, उनकी प्रेगनेंसी के दौरान उनकी तकलीफों का जिक्र है, उनके पास फरिश्ते के आने का जिक्र है, फिर हजरत ईसा के पैदा होने का जिक्र है, फिर ईसा अलैहिस्सलाम को जब वो अपनी कौम के पास लेके गई तो कौम के लोगों ने क्या एतराज किया उसका जिक्र है, और फिर ईसा अलैहिस्सलाम ने जवाब में अपनी माँ की गोद से अपनी माँ की पाक दामनी की गवाही दी उसका भी जिक्र है। वो सारा जब हजरत जाफर रजी अल्लाह तआला ने जब कुरान की आयतें पढ़नी शुरू की तो मेरे भाइयों नजाशी की आंखों से आंसू आ गए, पूरा दरबार रोने लगा, और नजाशी ईमान ले आए। और आपको शायद ये बात मालूम भी हो कि जब नजाशी का इंतकाल हुआ, अल्लाह के प्यारे नबी ने मदीना के अंदर उनकी जनाजा गायबाना पढ़ा। अल्लाह के नबी की पूरी सीरत में एकलौती जनाजा गायबाना मिलती है जो हजरत नजाशी की आपने पढ़ाई थी। नजाशी के इंतकाल की खबर मिली तो अल्लाह के नबी ने जनाजा गायबाना पढ़ाई थी। तो कुरान तो वो किताब है मेरे भाई कि ईसाइयों के बारे में अल्लाह कह रहा है कि वो कुरान सुन करके रोने लगते हैं, मगर जिसके दिल को अल्लाह ताला सख्त बना दे, जिसके आंसुओं के सोते खुश्क हो जाएं, उस कुरान को सुन करके भी उसको रोना नहीं आता। अल्लाह ने फरमाया सूरह नज्म के अंदर, अफमिन हाजल हदीस ताजबून व तज़हकून व ला तबकून व अंतुम सामिदून। ऐ मक्का के काफिरों, ऐ मक्का के मुशरिको, इस कुरान को सुनकर के तुम्हें बड़ा ताज्जुब होता है, इस कुरान को सुनकर के तुम्हें तो रोना चाहिए, तुम्हारी आंखों से तो आंसू बहना चाहिए, मगर तुम हंसते रहते हो, तुम खिलवाड़ करते रहते हो, तुम मौज मस्ती करते रहे हो, तो तुम्हें इस कुरान को सुनकर के तुम्हारी आंखों से आंसू नहीं आते। तो कुरान में रोने का जिक्र कई मकामात पर है। एक और जगह रोने का जिक्र है, कुरान के दसवें पारे की लास्ट आयत देखिए। गजवा तबूक का मौका था, अल्लाह के नबी की जिंदगी का यह गजवा भी बड़ा अजीब और गरीब गजवा था। खजूरों के पकने का टाइम है, गर्मी का मौसम है, लंबा सफर करना है, सहाबा के ईमान का इम्तिहान है, उनकी हिम्मत का इम्तिहान है। अल्लाह के प्यारे नबी अपने सहाबा से कहते हैं, इस लश्कर की तैयारी में जो तआवुन करेगा मैं उसे जन्नत की गारंटी देता हूं। सहाबे किराम अपनी अपनी ताकत के मुताबिक, अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक अल्लाह के प्यारे नबी के पास आते थे और जो भी तआवुन होता था वो करते थे। बाद सहाबा इतने गरीब थे, वो बेचारे रात में ओवर टाइम काम करते थे, लकड़ियों को उठा करके पहुंचाते थे और रात की जो मजदूरी होती थी वो ला करके अल्लाह के नबी के पास दे दे देते, एक मुट्ठी या दो मुट्ठी वो जौ ला करके अल्लाह के नबी को दे देते थे। मुनाफिक उनका मजाक उड़ाते थे, ये देखो ये एक मुट्ठी जौ ले करके आए हैं, ये दो मुट्ठी जौ ले करके आए हैं, ये दो मुट्ठी जौ के जरिए इस्लाम की खिदमत करना चाहते हैं। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, इनके जज्बे को देखो, इनके इखलास को देखो, इनकी दो मुट्ठी जौ को न देखो। आपने फरमाया, लौ अन्न अहदकुम अनफक मिसल उहदिन ज़हबन मा बलग मुद्द अहदिहिम, तुम उहद पहाड़ के बराबर भी अगर सोना खर्च कर दो। इन गरीब सहाबा ने अल्लाह की राह में जो इखलास के साथ एक मुट्ठी जौ दिया है, तुम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। गरीब हैं, मजदूर हैं, मगर इस्लाम के लिए कुछ करने का जज्बा है मेरे भाई। उसमें कुछ सहाबा अल्लाह के नबी के पास आते हैं, अय अल्लाह के नबी हम भी आपके साथ इस गजबे में जाना चाहते हैं। आपने फरमाया, क्या तुम्हारे पास सवारी है? नहीं नहीं अय अल्लाह के नबी, हमारे पास सवारी का इंतजाम नहीं है। आपने फरमाया, अगर तुम्हारे पास सवारी का इंतजाम नहीं है तो मैं लेके नहीं जा सकता तुम्हें अपने साथ, हमारे पास सवारी बहुत लिमिटेड है, महदूद है, हम तुम्हें अपने साथ नहीं लेके जा सकते। वो गरीब सहाबा जो इस गजबे में जाना चाहते हैं,
उनके दिलों में ये जज्बा है कि हम इस्लाम के लिए कुर्बानी दें, हम अल्लाह के नबी की मदद करें, हम इस्लाम की मदद करें, मगर उनके पास सवारी का साधन नहीं है, इस गजवे में वो नहीं जा सकते, अल्लाह के नबी भी इनकार कर रहे हैं। अब मेरे भाइयों, वो सहाबा अल्लाह के नबी के सामने तो कुछ नहीं बोलते, जब पलट करके वो जाने लगते हैं उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, वो रोने लगते हैं, उनको इस बात का मलाल होता है, उनको इस बात का दुख होता है, काश हम भी पैसे वाले होते, काश हमारे पास भी सवारी का इंतजाम होता और आज हम भी अपने नबी के साथ इस गजबे में शामिल होते। हो लोगों, आज तो हमें अल्लाह ने बहुत सारी नेमतों से नवाजा है, हम बहुत कुछ कर सकते हैं अल्लाह के दीन के लिए। सोचो वो गरीब साहब आए, उनके पास सवारी का इंतजाम नहीं है, उनको इस बात का मलाल है, उनको इस बात का दुख है कि काश हमारे पास इतनी ताकत होती, हमारे पास इतनी कैपेसिटी होती कि आज हम हमारे पास सवारी होती और हम भी अपने नबी का साथ देते। उन सहाबा की आंखों से आंसू निकलने लगते हैं, उन्होंने अपने आंसू नबी को नहीं दिखाए, वो पलट करके रो रहे, अल्लाह के नबी ने उनके आंसुओं को नहीं देखा, लेकिन अल्लाह ताला ने कुरान में उनके आंसुओं का जिक्र कर दिया। 10वें पारे की लास्ट आयत है, अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी, आपके वो गरीब सहाबा जब आप उनसे ये कहते कि मेरे पास तुम्हारे लिए सवारी का इंतजाम नहीं है, ऐ मेरे नबी, वो पलट करके रोने लगते हैं, उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं, उन्हें दुख इस बात का है, उन्हें गम इस बात का है कि काश हमारे पास भी वो चीज होती, हम अल्लाह के दीन के लिए कुछ कर सकते। एक वो थे, उन्हें इस बात का मलाल है कि हम दीन के लिए कुछ कर नहीं पा रहे हैं, और आज अल्लाह ने हमको सब कुछ नवाजा है, हम कर सकते हैं, लेकिन ना हम अपना माल खर्च करना चाहते हैं अल्लाह के दीन के लिए, न टाइम देना चाहते हम अल्लाह के दीन के लिए, और हम किसी तरीके की कुर्बानी नहीं देना चाहते अल्लाह के दीन के लिए। मेरे नौजवान साथियों, कभी तन्हाई में सोचो, क्या कभी आपकी आंखों से अल्लाह के खौफ से कोई आंसू का कतरा निकला? रात की तारीकियों में तुम बंद कमरों में बैठ करके मोबाइल के ऊपर क्या क्या देख रहे हो, कोई जाने ना जाने, अल्लाह तो सब जानता है। तुम्हारी आंखों ने क्या क्या देखा, तुम्हारी उंगलियों ने क्या क्या टच किया, तुमने किससे किससे बातें की, कोई जाने या ना जाने, अल्लाह तो सब जानता है। मेरे भाइयों, अगर हो सके तो कभी तन्हाई में बैठ करके अपने गुनाहों को याद करो और अल्लाह की बारगाह में आंसू के दो चार कतरे अगर हमारी आंखों से निकल गए, अगर दो चार कतरे निकल गए, क्या पता वो दो चार आंसू के कतरे हमारी नजात का जरिया बन जाएं। अल्लाह के प्यारे नबी फरमाते हैं, तिर्मिजी की सही रिवायत है, लैसा शयउन अहब्बु इलल्लाहि मिनल कतरतैन वल्लसरैन, अल्लाह ताला को दो कतरे बहुत पसंद है, दो कतरे अल्लाह को बहुत पसंद है। कतरतु दुमू मिन खशियतिल्लाह, एक आंसुओं का कतरा जो अल्लाह के खौफ से बहता है, जो अल्लाह के डर से, अल्लाह के खौफ से जो आंखों से आंसू का कतरा निकलता है, वो कतरा अल्लाह को बहुत पसंद है। वह कतरतु दमिन तुहराकु फी सबीलिल्लाह, और वो खून का कतरा जो अल्लाह की राह में शहीद होने वाले शहादत के कतरे, शहीद के बदन से निकलने वाले खून के कतरे अल्लाह को बहुत पसंद है। और आगे अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि दो निशान भी अल्लाह को बहुत पसंद है, एक वो निशान है जो अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए बदन के किसी हिस्से में लग जाए, माथे पर लग जाए, चेहरे पर लग जाए, दांत में लग जाए, पूरे बदन में कहीं पर कोई निशान पड़ जाए अल्लाह की राह में जिहाद करते हुए, वो निशान अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। और दूसरा निशान अल्लाह के की इबादत करते हुए और किसी फरीजे की अदायगी करते हुए, सजदा करते हुए माथे पर पेशानी पर निशान पड़ गया, करने गया था, उमरा कर रहा था, सफा मरवा के दरमियान दौड़ रहा था, कहीं चोट लग गई, निशान लग गया, अल्लाह को वो निशान बहुत पसंद है। ये दो निशान अल्लाह को बहुत पसंद है और दो कतरे अल्लाह को बहुत पसंद है। मेरे भाइयों, हमारी जिंदगी में अल्लाह के लिए रोने का टाइम कहां है? कोई माल के लिए रो रहा है, कोई औरत के लिए रो रहा है, कोई दुनिया की तकलीफों पर रो रहा है। रोना, अल्लामा इब्ने कय्यिम ने एक जगह लिखा है कि रोना 10 तरीके का होता है, रोना 10 तरीके का होता है। पहला रोना रिक्कत का रोना,
किसी पर तरस आ गया आपको, आप रोने लगे। दूसरा रोना खौफ का रोना, किसी चीज का डर है कि पता नहीं क्या होगा, डर से कोई रोने लगता है, खौफ का रोना। तीसरे मोहब्बत का रोना, मां बच्चे के लिए रो रही है, बच्चा मां के लिए रो रहा है, शौहर बीवी के लिए रो रही है, रो रहा है, बीवी शौहर के लिए रो रही है, मोहब्बत का रोना। और चौथा रोना खुशी का रोना, इम्तिहान में बच्चा कामयाब हो गया, रिजल्ट अच्छा आ गया, आंखों से आंसू निकल गए, कोई बड़ी खबर मिली, कोई तरक्की मिल गई, कोई कामयाबी मिल गई, आंखों से आंसू बहने लगे, खुशी का रोना। और अल्लामा इब्ने कय्यिम कहते हैं कि खुशी के जो आंसू होते हैं वो ठंडे होते हैं, दुख के जो आंसू होते हैं वो गर्म होते हैं। इसीलिए अरबी में खुशी की कोई खबर मिलती है तो उसको कहते हैं कुर्रतु आईनिन, आंखों की ठंडक, बोलते हैं ना आंखों की ठंडक। तो खुशी के जो आंसू होते हैं वो ठंडे होते हैं और तकलीफ के आंसू जो होते हैं वो गर्म होते हैं। तो रोने की चौथी किस्म खुशी के आंसू, रोने की पांचवी किस्म किसी चोट और तकलीफ के आंसू, बदन में कहीं चोट लगी, बर्दाश्त नहीं कर पाया, आदमी रोने लगा, तकलीफ के आंसू। रोने की छठी किस्म हुज्न के आंसू, गम के आंसू, बाप का इंतकाल हो गया, बेटे की आंख से आंसू आ रहे हैं, कोई गम आ गया, कोई सदमा आ गया, आंखों से आंसू आ रहे, गम का आंसू। उसके बाद रोने की सातवीं किस्म, अल्लामा इब्ने कय्यिम कहते हैं कमजोरी का रोना। एक वक्त आता है इंसान बूढ़ा हो जाता है, कमजोर हो जाता है, चल नहीं सकता, फिर नहीं सकता, तकलीफ में रोता है, कमजोरी में रोता है, वो आंसू। रोने की आठवीं किस्म निफाक का रोना, झूठ मूठ का रोना, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई लोग रो रहे थे, यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डाल करके उनका कुर्ता लेकर के आए, उसमें नकली खून लगा करके, तो कुरान कहता है वजाऊ अबाहुम इशाअन यबकून, वो अपने बाप के पास शाम को आए, इशा के टाइम आए, रोने लगे। अच्छा रात में क्यों आए, इशा के टाइम क्यों आए, दिन में क्यों नहीं आए? क्योंकि बाप बहुत तजर्बेकार था, दिन में आते तो बाप चेहरा देख करके समझ जाता कि झूठ बोल रहे हैं, रात में आए ताकि हमारे चेहरे को हमारा बाप न पढ़ सके। तजर्बेकार जो बाप होता है ना, वो औलाद के चेहरे से अंदाजा लगा लेते झूठ बोल रहा है कि सच बोल रहा है। हजरते यूसुफ के भाई लोग रात में आए, रोते हुए आए, तो ये कौन सा रोना था, झूठा रोना था, नकली रोना। और रोने की नवी किस्म अल्लामा इब्ने कय्यिम कहते हैं किराए का रोना। अरब में बाज़ औरतें पैसा लेकर के रोती थी, किसी की मैयत पे जाती थी, रोती थी, पैसा लेती थी, किराए का रोना। और रोने की दसवीं किस्म मुआफ़क़त का रोना, कि कोई रो रहा है उसको देख करके हमारी आंखों से भी आंसू आ गए। तो ये रोने की टोटल 10 किस्में हैं। लेकिन रोने की इन तमाम किस्मों में जो रोना अल्लाह को बहुत पसंद है, अल्लाह के खौफ से रोना, अल्लाह के डर से रोना, अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों को याद करके रोना, ये रोना अल्लाह को बहुत पसंद है। कयामत का दिन होगा, सूरज एक मील की दूरी पर होगा, अल्लाह ताला अपने कुछ खुशनसीब बंदों को अपने अर्श का साया देगा, उन्हीं खुशनसीब बंदों में एक वो इंसान भी होगा। फरमाया वर्रजुलुन ज़क्करल्लाह खालियन फ़फ़ाज़त ऐना, जो तन्हाई में अकेले में बंद कमरे में अपने अल्लाह को याद करे, अपने अल्लाह के सामने अपने गुनाहों को याद करे और उसकी आंखों से आंसू बहने लगे, तन्हाई में अल्लाह को याद करके जो आंखों से आंसू बहने वाला हो, उस रोने वाले को अल्लाह तबारक व तआला कयामत के दिन अपने अर्श का साया देगा। एक और हदीस में अल्लाह के नबी फरमाते हैं ला यलिजुन्नारा रजुलुन बका मिन खशियतिल्ला, अल्लाह के खौफ से जो इंसान रोता है वो जहन्नम में नहीं जा सकता, वो जहन्नम में नहीं जाएगा। हत्ता यऊद अल्लबनु फिज़्ज़रई, यहां तक के जानवर के थन से निकला गया दूध थन में वापस चला जाए, जो कि नामुमकिन है, थन से निकला गया दूध थन में वापस नहीं जा सकता। उसी तरीके से अल्लाह के खौफ से रोने वाला जहन्नम की आग में नहीं जाएगा, अल्लाह ने जहन्नम की आग उसके ऊपर हराम कर दी। उकबा इब्न आमिर आते हैं अल्लाह के नबी के पास, आए अल्लाह के नबी नजात क्या है, मन नजात तो नजात कहां मिलेगी। सहाबे किराम के सवालात भी देखो कितने अहम सवाल होते थे, लोग आजकल तो सवाल फजूल किस्म के सवाल ज्यादा करते हैं, कभी कभी तो तबीयत आजीज आ जाती है, व्हाट्सएप वगैरह पर जो सवालात आते हैं लोग बाल की खाल निकालते हैं, सवाल कहां करते हैं।
सहाबा जो सवाल करते थे, सहाबा से सवाल करने का हुनर सीखो, तरीका सीखो। आए अल्लाह के नबी नजात कहां मिलेगी? प्यारे नबी ने नजात का तीन फार्मूला बताया, तीन चीजें तुम कर लो तुम नजात पा जाओगे, तुम कामयाब पा जाओगे, कामयाबी पा जाओगे। नंबर एक आपने फरमाया अमसिक अलैक लिसानक, अपनी जुबान को तुम कंट्रोल करो, गीबत न करो, झूठ न बोलो, चुगली न करो, जहां तक मुमकिन हो जुबान को कंट्रोल करो। नंबर दो वल यसा का बैतु कर, अपने घर को अपने लिए काफी समझो, घर के बाहर जाना है जरूरत पड़े तो जाओ, लेकिन हमेशा घर के बाहर रहना और घर वालों की तरबियत पर आप, अभी आपने तकरीर सुनी कि अल्लाह ताला अपने और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाने का हुक्म दे रहा है। भाई घर वालों को जहन्नम की आग से कैसे बचाएंगे आप, जब आप घर वालों के लिए टाइम निकालेंगे। आज हमारे पास अपने घर वालों के लिए टाइम नहीं, बड़े कारोबारी हैं हम साहब, बीवी से बात करने का वक्त नहीं है, बच्चों से बात करने का वक्त नहीं है, जवान बेटियों से बात करने का वक्त नहीं है। जब बेटियों के लिए आपके पास टाइम नहीं है तो बेटियां ढूंढ लेंगी कोई जो उनको टाइम दे सके। जिन बेटियों को घर से मोहब्बत नहीं मिलती उन्हें मोहब्बत के नाम पर कोई भी बहरूपिया बेवकूफ बना सकता है। ये बड़े पॉइंट की बात बता रहा हूं, बड़े तजर्बे की बात बता रहा हूं कि जिन लड़कियों और जिन बच्चियों को उनके घर में मोहब्बत नहीं मिलती, प्यार नहीं मिलता, उनको ट्रैप करना और उनको मोहब्बत के जाल में फंसाना और उनको बदकारी के रास्ते पे लेके जाना बड़ा आसान होता है। इसलिए अपने बच्चों को टाइम दो, अपनी फैमिली को टाइम दो, अपनी बीवी को टाइम दो, अपनी औलाद को टाइम दो। अल्लाह के नबी फरमाते नजात अगर पाना चाहे तो वल यसा कबई तुक, अपने घर को अपने लिए काफी समझो। और तीसरी चीज आपने फरमाया वब की अला खतियती का, अपने गुनाहों पर अपनी खताओं पर तुम रोया करो। अल्लाह ताला रोने वालों को पसंद करता है जो अल्लाह के खौफ से रोते हैं। तो मेरे भाइयों अपनी आंखों को कभी अल्लाह के खौफ से भी रोने के लिए छोड़ दीजिए, कभी कुछ तन्हाई के ऐसे औकात निकालिए अपनी जिंदगी में जहां आप हो, आपका रब हो और आपकी आंखों के आंसू हो। आइए जरा अपने नबी की सीरत को उठाते हैं, अल्लाह के नबी की जिंदगी के कुछ ऐसे वाकयात देखते हैं जब आपकी आंखों से आंसू निकले थे। बुखारी के अल्फाज हैं, अल्लाह के प्यारे नबी हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद से कहते हैं अय अब्दुल्लाह इकरा अलैयल कुरान, तुम मुझे कुरान पढ़ के सुनाओ। हजरत अब्दुल्लाह कहते हैं अय अल्लाह के नबी मैं आपको कुरान पढ़ के सुनाऊं, जबकि ये कुरान तो आप ही के ऊपर उतरा है और आपके ऊपर नाजिल हुआ है, मैं आपको कुरान कैसे पढ़ के सुनाऊं। अल्लाह अकबर, जानते हो हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद जब कुरान पढ़ते थे अल्लाह बहुत प्यारी आवाज थी उनकी। अल्लाह के नबी की हदीस है कि जिसको कुरान बिल्कुल ताजा ताजा सुनना हो वो अब्दुल्लाह के मुंह से कुरान सुन ले। आज लोग नाज करते हैं कि मेरा बेटा डॉक्टर है, मेरा बेटा इंजीनियर है। अच्छी बात है, डॉक्टर की बड़ी अहमियत है, इंजीनियर की बड़ी अहमियत है, सीए की बड़ी अहमियत है, लेकिन जिस मां ने अपने बच्चे को कुरान का हाफिज बनाया, जिसका बच्चा कुरान का हाफिज और कुरान का कारी है, अल्लाह की कसम लाखों डॉक्टर और लाखों इंजीनियर मिलकर के उस फजीलत को नहीं पा सकते जो कुरान के उस कारी के पास है, जो कुरान के उस हाफिज के पास है। काश हम भी अपने बच्चों को हाफिज बनाएं, कुरान का हाफिज और कुरान का आलिम बनाएं। मेरे भाई अब्दुल्लाह बिन मसूद कुरान के हाफिज हैं, कुरान के कारी हैं और कुरान पढ़ते तो इतना बेहतरीन कुरान पढ़ते कि मत पूछो। अल्लाह के नबी कहते हैं अब्दुल्लाह मैं कुरान तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूं। हजरत अब्दुल्लाह इनकार करने लगे नहीं नहीं अय अल्लाह के नबी मैं कैसे आपको सुनाऊं, आप ही के ऊपर तो कुरान उतरा है। कहा नहीं आज मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूं। अब्दुल्लाह बिन मसूद कहते फकरातु अलैहि सूरतन निसा, मैं सूरह निसा की तिलावत करने लगा और जब सूरह निसा में पढ़ने लगा मैं तिलावत करता चला जा रहा हूं और अल्लाह के नबी गौर से सुनते चले जा रहे हैं, मैं पढ़ रहा हूं और अल्लाह के नबी सुन रहे हैं। पढ़ते पढ़ते जब मैं इस आयत पर पहुंचा फकैफ इज़ा जीना मिन कुल्ली उम्मतिन बिशहीदिन व जीना बिका अला हाउलाई शहीदा, ऐ मेरे नबी उस वक्त क्या आलम होगा, उस वक्त क्या हाल होगा,
होगा जब ऐ मेरे नबी हम हर उम्मत में से एक गवाह लाएंगे और आपकी उम्मत पर हम आपको गवाह बनाएंगे, कयामत तक के इंसानों के लिए हम ऐ नबी आपको गवाह बनाएंगे। जब अल्लाह के प्यारे हबीबी सायद पर पहुंचे, अल्लाह के नबी जारो कतार रोने लगे, अपनी जिम्मेदारी का एहसास आपको हुआ, आपके कंधों पर पूरी दुनिया की जो जिम्मेदारी डाली गई थी, रिसालत की जो जिम्मेदारी डाली गई थी, उस जिम्मेदारी का एहसास जब अल्लाह के नबी को हुआ, आप जारो कतार रोने लगे और आपने हजरत अब्दुल्ला से कहा कि अब्दुल्ला बस करो बस करो। और हजरत अब्दुल्ला कहते जब मैं नजरें उठा के देखी फैजा आईना हु तजरीफान, अल्लाह के नबी जारो कतार रो रहे थे। हमारे नबी तो अपनी जिम्मेदारी को याद करके रोते हैं, हम और आप भी तो मुसलमान हैं और हमारे कंधों पर भी अल्लाह ने एक जिम्मेदारी डाली है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, ऐ मुसलमानों तुम दुनिया की सबसे बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें लोगों के लिए निकाला गया है, तुम्हें लोगों की इस्लाह करने के लिए पैदा किया गया है। तामुरूना बिल मारूफ, तुम नेकियों का हुक्म देते हो, व तनहौना अनिल मुनकर, तुम बुराइयों से रोकते हो, व तुमिनूना बिल्लाह, और तुम अल्लाह के ऊपर ईमान रखते हो। अल्लाह ने हमारी जिम्मेदारी हमको याद दिलाई, हम अपनी जिम्मेदारियों को कब याद करेंगे मेरे भाइयों। रबीउल अव्वल का महीना आया, हमने नबी की मोहब्बत के नाम पर क्या क्या किया, बताने की जरूरत नहीं है कि हमने कौन कौन से गुल खिलाए। जिस नबी ने अपनी जात से कभी किसी को तकलीफ नहीं पहुंचाई, उस नबी की मोहब्बत के नाम पर हमने लोगों के रास्ते जाम कर दिए। जिस नबी ने अपने कानों को हमेशा मौसीकी और म्यूजिक से दूर रखा, उस नबी की मोहब्बत और उसके नात के तराने हमने म्यूजिक के साथ बड़े बड़े डीजे लगा करके बजाए और हमने समझा कि हमने नबी की मोहब्बत का हक अदा कर दिया। मेरे भाइयों, जिसको नबी से मोहब्बत होगी वो नबी की सुन्नतों पर चलेगा, नबी की सीरत को अपनाएगा, नबी की अखलाक को अपनाएगा। जब हम दुनिया से ये कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, तो दुनिया हमारे अंदर मोहम्मद अकरम की अखलाक को तलाश करती है, दुनिया हमारे अंदर इस्लाम को तलाश करती है, दुनिया कुरान नहीं पढ़ती है, दुनिया हदीस नहीं पढ़ती है, दुनिया हमारे किरदार को देखती है और हमारे किरदार से अंदाजा लगाती है कि जब मुसलमान ऐसा है तो इसका मतलब इस्लाम ऐसा है। मेरे प्यारे साथियों, हम इस्लाम के नुमाइंदे हैं, हम मोहम्मद अकरम के नुमाइंदे हैं। आज हम अपनी जिम्मेदारियों को याद करें और सोचे, हमारे प्यारे नबी अपनी जिम्मेदारियों को याद करके रोते थे, लेकिन आज हम अपनी जिम्मेदारियों से किस कदर गाफिल। और आगे बढ़िए, बुखारी के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी के बेटे इब्राहिम की वफात का टाइम है, हजरत इब्राहिम आपकी के बच्चे हैं, आपके बेटे हैं, मारिया किप्तिया के पेट से पैदा हुए हैं, अरब के दस्तूर के मुताबिक उनको देहात में भेजा गया है दूध पीने के लिए। आपको पता चला कि आपका बेटा बीमार है, आप अपने सहाबा को लेकर के पहुंचे और हजरत इब्राहिम को आपने अपनी गोद में लिया। और बुखारी के अल्फाज हैं, वह नफ्सुहु तकाकउ, बच्चा अपनी आखिरी सांसें ले रहा था, बच्चे का दम टूट रहा था, बच्चे की सांसें उखड़ रही थी। वह नफ्सुहु तकाकउ, बच्चे की सांसें उखड़ रही थी। हाय हाय, अल्लाह का आखिरी नबी, अल्लाह का सबसे महबूब बंदा अपने बच्चे को अपनी गोद में लिए और बच्चा आखिरी सांसें ले रहा है और अल्लाह के नबी कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं। दुनिया वालों को एक सबक दिया गया, ओ दुनिया वालों, जब अल्लाह का फैसला आ जाए तो अल्लाह का नबी भी कुछ नहीं कर सकता, अल्लाह के नबी भी अल्लाह के फैसलों के आगे मजबूर है। बच्चा दम तोड़ रहा है और अल्लाह के प्यारे नबी की आंखों से आंसू बह रहे हैं, अल्लाह के नबी रो रहे हैं। और रोते रोते आप कहते हैं कि इन्नल आइन तदमा वल कल्ब यहजुन वला नकूलु इल्ला मा यर्ज़ा रब्बुना, है मेरे बच्चे इब्राहिम, तेरे बाप की आंखों से आंसू बह रहे हैं, तेरे बाप का दिल गमगीन है, ऐ मेरे बच्चे इब्राहिम, तेरे बाप का दिल गमगीन है, लेकिन तेरा बाप अपनी जुबान से कोई ऐसी बात नहीं निकालेगा जिससे अल्लाह नाराज हो जाए। सब्र, कल एक साहब सवाल कर रहे थे कि कौन से नबी ने सबसे ज्यादा सब्र किया है। मैंने कहा कि पहली बात तो यह कि इस तरीके का सवाल करने की जरूरत क्या है, ये सब फालतू किस्म के सवाल आते। कौन से नबी ने सबसे ज्यादा सब्र किया है? लेकिन अगर वाकई में आप अल्लाह के आखिरी नबी की सीरत पढ़िए कि आपने कैसा कैसा सब्र किया है। मेरे भाई, चार चार बच्चों का जनाजा आपने उठाया है, तीन तीन बेटियों का जनाजा आपने उठाया है,
जहर दिया गया आपको, पत्थर आपके ऊपर मारे गए, उहद में दांत तोड़े गए आपके, चेहरा लहूलुहान किया गया, आपको इमोशनल ब्लैकमेल किया गया, शायर कहा गया, साहिर कहा गया, जादूगर कहा गया, काहिन कहा गया, आपकी बेटियों को तलाक दे दी गई, आपको आपके वतन से निकाल दिया गया, नमाज की हालत में आपका गला दबाने की कोशिश की गई। ये सब कुछ मेरे नबी ने क्यों सहा मेरे भाई? क्या मेरे नबी ने अपनी अपनी जात के लिए कुछ बनाया? कोई प्रॉपर्टी बनाई, कोई घर बनाया, कोई दौलत इकट्ठा की? मेरे नबी जब दुनिया से जा रहे थे, आखिरी दिन मेरे नबी के घर में जो चिराग जला है, वो चिराग भी उधार के तेल से जला है। मेरे नबी के घर में आखिरी दिन जो जौ आया है, वो जरा एक यहूदी के घर गिरवी रखी गई है, तब वो जौ आया है। मेरे नबी ने अपने लिए तो कुछ नहीं बनाया मेरे भाई, अपनी बीवियों के लिए कुछ नहीं बनाया, पत्थर खाए, दुख सहे, तकलीफें सही किसके लिए? सिर्फ एक ही धुन थी, एक ही तड़प थी, अल्लाह के बंदे अल्लाह की इबादत करने लगे, अल्लाह के रास्ते पर आ जाएं, शैतान के रास्ते को छोड़ दें, अल्लाह की तौहीद पर आ जाएं, यही धुन थी, यही फिक्र थी, यही टेंशन थी अल्लाह के नबी को। और कभी कभी तो आप इतनी टेंशन में रहते थे कि अल्लाह ने कुरान में कह दिया, فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ يَسَفًا। اے نبی آپ لوگوں کے ایمان لانے کی اتنی فکر کرتے ہیں کہیں آپ اپنی جان نہ جوکھم میں ڈال لیں، کہیں آپ اپنی جان نہ دے دیں، اے نبی لوگوں کے ایمان کی فکر کے پیچھے آپ اپنی جان نہ دے دیں، اتنی فکر رہتی تھی اللہ کے نبی کو۔ میرے بھائیو ہم اس نبی کے امتی ہیں، ہم غور کریں اللہ کے نبی نے صبر کی کیسی مثال پیش کی، آپ کا بچہ آپ کی گود میں تن توڑ رہا ہے لیکن اللہ کے نبی اپنی زبان سے کوئی ایسی بات نہیں نکالتے ہیں جس سے اللہ ناراض ہو جائے۔ آج ہمارے یہاں مائیں بہنیں اس معاملے میں بڑی کمزور ہوتی ہیں، کسی کے باپ کا انتقال ہو جاتا ہے، بیٹیاں کہہ دیتی ہیں اللہ کو ہمارے ہی ابا کو اٹھانا تھا، خبردار ایسا جملہ نہیں نکالنا چاہیے۔ کسی عورت کے بچے کا انتقال ہو جائے، عورتیں کبھی کبھی جذبات میں آ کے کہہ دیتی ہیں اللہ کو میرا ہی بچہ لینا تھا، خبردار ایسا جملہ استعمال مت کیجئے، آپ اللہ کے فیصلوں پر ناراضگی کا اظہار مت کیجئے۔ اسی لیے جب کسی کے مرنے کی ہم خبر سنتے ہیں کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کی پراپرٹی ہیں، ہم اللہ ہی کی، ہمارا مالک اللہ، انا للہ ہم اللہ کے لیے ہیں، وإنا إليه راجعون اور اسی کی طرف لوٹ کے جانے والے۔ تو نبی اکرم اپنے بچے کی موت پر بھی آپ روئے تھے، آپ کی آنکھوں سے آنسو آئے تھے۔ ایک اور حدیث دیکھیے، بخاری کے الفاظ ہیں، اللہ کے نبی کی بڑی بیٹی زینب، ان کا بچہ بیمار ہے اور بچے کی وفات کا ٹائم آ گیا، حضرت زینب نے کسی کو بھیجا کہ جاؤ میرے ابا کو بلا کے لاؤ۔ زینب کا آدمی آتا ہے، ان کا قاصد آتا ہے، اے اللہ کے نبی آپ کا نواسا بیمار ہے اور آخری سانسیں لے رہا ہے اور آپ کی بیٹی آپ کو بلا رہی ہے۔ اللہ کے نبی کو اپنی بیٹی سے بھی بہت محبت ہے، اپنے نواسے سے بھی بہت محبت ہے، مگر آپ کہتے ہیں کہ جاؤ میری بیٹی کو یہ سبق دے دو، انا للہ ما آتا ولہ ما اخذ وکل شیء عندہ بأجل مسمى۔ جاؤ میری بیٹی سے کہہ دو کہ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے دیتا ہے اور جو چاہتا ہے لیتا ہے، جس چیز کو چاہتا ہے عطا کرتا ہے، جس چیز کو چاہتا ہے چھین لیتا ہے، اور ہر چیز کا اللہ تعالیٰ کے ٹائم مقرر ہے۔ جاؤ میری بیٹی سے کہہ دو کہ اگر اس کے بچے کی موت کا ٹائم آ چکا ہے تو وہ صبر سے کام لے اور ثواب کی امید رکھے۔ بیٹی نے پھر پیغام بھجوایا کہ میں اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، آپ آئیے میرے بچے کو ایک نظر دیکھ لیجیے۔ آپ اللہ کے پیارے نبی صحابہ کو لے کر کے پہنچتے ہیں، آپ کا نواسا آپ کے سامنے لایا گیا اور آپ نے دیکھا کہ بچہ اپنی آخری سانس سے لے رہا ہے، نبی اکرم کا نواسا دم توڑ رہا ہے، اللہ کے پیارے نبی کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں، اے اللہ کے نبی یہ کیا ہے، ما ہذی، آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں بہ رہے ہیں؟ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ہذی رحمت جعلہ اللہ فی قلوب عبادہ، اے سعد یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے جو اللہ نے اپنے بندوں کے دل میں رکھی ہے۔ میں اللہ کا نبی ضرور ہوں مگر میں ایک باپ بھی ہوں، میں ایک نانا بھی ہوں،
और अपने बच्चे की और अपने नवासे की मौत पर ये जो आंसू बह रहे हैं ये अल्लाह की रहमत की निशानी है। उस मौके पर भी अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू बहते, मेरे नबी की आंखों से आंसू बद्र के मैदान में भी बहे थे। अगले दिन बद्र की लड़ाई है, 17 रमजान को बद्र की लड़ाई हुई और 16 रमजान की रात है, अल्लाह के प्यारे नबी अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाए हुए हैं, आंखों से आंसू बह रहे हैं और अल्लाह के नबी दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा आतिली मा वअतनी, अल्लाहुम्मा अंजिजली मा वअतनी, हाय अल्लाह तूने जो वादा किया है अपने वादे को पूरा फरमा, हाय अल्लाह अल्लाहुम्मा इन तोलिक हाजिल इसाबत लन तुबदा फिल अर्दी, हाय अल्लाह ये 313 तेरे मानने वाले अगर आज हलाक कर दिए गए, ये मुट्ठी पर लोग अगर आज मिटा दिए गए तो अल्लाह फिर रूए जमीन पर तेरा कोई इनाम लेने वाला नहीं होगा, तेरी कोई इबादत करने वाला नहीं होगा। अल्लाह के नबी रो रहे हैं और अल्लाह की बारगाह में हाथ फैला के दुआएं कर रहे हैं। हत्ता सकत रिदा हुआ मन की बही, आपकी चादर आपके कंधों से गिर जाती है। अबू बकर सिद्दीक आते हैं और आकर के अल्लाह के नबी से चिमट जाते हैं और कहते हैं कफा का मुनाशदतु कभी रब्बी का, अय अल्लाह के नबी बस कीजिए, आपका रब आपकी दुआ जरूर सुनेगा, आपका रब आपकी दुआ को रायगा नहीं जाने देगा। और चश्मे फलक ने वो मंजर भी देखा, दुनिया ने वो मंजर भी देखा कि 313 मुसलमानों को अल्लाह ताला ने 1000 दुश्मनों पर फतेह मुबीन से नवाजा और 313 मुसलमान बद्र की लड़ाई में कामयाब हुए। मेरे प्यारे साथियों, उस मौके पर भी अल्लाह के प्यारे नबी की आंखों से आंसू बहे थे। और आगे बढ़िए, हमारे नबी अपनी उम्मत के लिए भी रोया करते थे। एक दिन आप कुरान की तिलावत कर रहे थे और कुरान की तिलावत करते हुए आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक दुआ पढ़ते हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने रब से दुआ करते हैं, फमन तबियानी फइन्नहु मिन्नी वमन असानी फइन्नक गफूरुर रहीम, ऐ अल्लाह जो मेरी पैरवी करेगा वो मेरा उम्मती है और जो मेरी नाफरमानी करेगा तो तू गफूरुर रहीम है, तू उसको माफ कर देना, उसको बख्श देना। उसके बाद आपने ईसा अलैहिस्सलाम की एक दुआ पढ़ी। ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते हैं, इन तुअज्जिबहुम फइन्नहुम इबादुक व इन तगफिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, ऐ अल्लाह अगर तू इनको अजाब देगा तो ये तो तेरे बंदे हैं और अगर तू माफ कर देगा तो तू ताकतवर है, तू हिकमत वाला है, कौन तुझसे पूछने जाएगा, ऐ अल्लाह तू माफ भी कर सकता है, तू अजाब भी दे सकता है। मेरे नबी ने देखा, ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत के लिए दुआ कर दी, इब्राहिम ने अपनी उम्मत के लिए दुआ कर, मेरे नबी को अपनी उम्मत के गुनहगार याद आ गए। उम्मत के मुत्तकियों की टेंशन नहीं है, उम्मत के परहेजगारों की टेंशन नहीं है, उम्मत के गुनहगारों की टेंशन है। अल्लाह के नबी ने हाथ उठाए और दुआ की, अल्लाहुम्मा उम्मती अल्लाहुम्मा उम्मती, अय अल्लाह मेरी उम्मत का क्या होगा, अय अल्लाह मेरी उम्मत का क्या होगा, और ये कह करके अल्लाह के नबी रोने लगे। हजरत जिब्रील आए और पूछने लगे, अय अल्लाह के नबी क्यों रो रहे हैं, क्या बात है? आपने फरमाया मैं अपनी उम्मत के लिए रो रहा हूं। अल्लाह ने जिब्रील के जरिए ये पैगाम भिजवाया, इन्ना सनुरदी कफी उम्मती कमला नसू का, अय मेरे नबी हम आपकी उम्मत के बारे में आपको खुश कर देंगे, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। सलाम उस पर जो उम्मत के लिए रातों को रोता था, सलाम उस पर जो फर्शे खाक पर जाड़े में सोता था, सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछौना था, सलाम उस पर के जिसने खून के प्यासों को कबाएं दी, सलाम उस पर के जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। हमारे नबी हमारे लिए भी रोए हैं मेरे भाई। कभी कभी हम समझते हैं ना कि हम अपने नबी से बहुत मोहब्बत करते हैं, हमारे नबी हमसे भी बहुत मोहब्बत करते थे और हमारे नबी हमसे मिलने की आरजू करते थे। आज एक ऐसी हदीस आपको सुनाने जा रहा हूं, अगर दिल के किसी कोने में कोई जगह हो तो वहां इस हदीस को बसा लो मेरे भाई। हमारे दिलों ने तो बहुत आरजू की ना कि काश हम भी नबी का दीदार किए होते, हमने नबी को देखा होता।
लेकिन सोचो हमारे नबी ने हमारे दीदार की आरजू की थी। ये मुस्नद अहमद की सही रिवायत है। अल्लाह के प्यारे हबीब फरमाते हैं, वदितु अन्नी लकीतु इख्वानी, मैं अपने भाइयों से मिलना चाहता हूं, मेरी आरजू है मैं अपने भाइयों से मुलाकात करूं। साहबा ने कहा, अल्लाह के नबी, क्या हम आपके भाई नहीं है? आपने फरमाया, नहीं, तुम मेरे भाई नहीं हो, तुम मेरे सहाबा हो। फिर अल्लाह के नबी, आपके भाई कौन लोग हैं? आपने फरमाया, मेरे भाई वो लोग हैं, अल्लज़ीना आमनू बी वलम यरूनी, मेरे भाई वो लोग हैं जो मेरे बाद आएंगे, उन्होंने मेरा दीदार नहीं किया होगा, उन्होंने मुझे देखा नहीं होगा, लेकिन मेरा कलमा पढ़ा होगा, मेरे ऊपर ईमान लाए होंगे, वो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का इकरार करने वाले होंगे, उन्होंने बगैर देखे मेरे ऊपर ईमान कबूल किया है। ऐ मेरे सहाबा, मैं अपने उन भाइयों से मिलना चाहता हूँ। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी हमसे मुलाकात की तमन्ना रखते हैं, हमारे दीदार की तमन्ना करें। दुआ कीजिए, अल्लाह हम सबको आखिरत में अपने नबी से मुलाकात की तौफीक पक्षे और अपने नबी की दीदार के दीदार से हम सबको सरफराज फरमाए। तो नबी अपनी उम्मत से इतना प्यार करते थे मेरे भाई, लेकिन आज उम्मत का क्या हाल है? उम्मत को दावा तो है लंबा चौड़ा, उम्मत नबी से मोहब्बत के नाम पर बड़े बड़े प्रोग्राम कर रही है, बड़े बड़े जलसे हो रहे हैं, बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंसें हो रही हैं, लेकिन हालात यह हैं कि मस्जिदें मरसिया खां हैं कि नमाजी न रहे, रह गई रस्में अज़ां रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही, मस्जिदें मरसिया खां हैं कि नमाजी न रहे। वो नमाज जो मेरे नबी की आंखों की ठंडक थी, वो नमाज के मेरे नबी ने अपने आखिरी टाइम में, सोमवार के दिन आपका इंतकाल हुआ है और इंतकाल से कुछ घंटे पहले जब फजर की नमाज हो रही थी मस्जिद नबी के अंदर, अल्लाह के नबी ने हुजरे आयशा का पर्दा हटाया और सामने देखा अबू बकर सिद्दीक नमाज पढ़ा रहे हैं और पीछे सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं। नबी के चेहरे पर सुकून की लहर आ जाती है, नबी मुस्कुराने लगते हैं। अल्लाह के नबी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। ये मुस्कुराहट क्यों आती है? आपने ये महसूस किया कि मेरी उम्मत मेरे बाद भी अपने मिशन पर चल रही है, मेरी उम्मत नमाज कायम की हुए है, अबू बकर नमाज पढ़ा रहे हैं और मेरे सहाबा नमाज पढ़ रहे हैं, नमाज कायम है, नमाज चल रही है, नमाज बंद नहीं हुई है। इंतकाल के दो दिन पहले जब आपकी जुबान से अल्फाज नहीं निकल रहे थे, उम्मे हबीबा कहती हैं, मैंने कान लगा करके सुना, अल्लाह के नबी की जुबान से कुछ अल्फाज निकल रहे थे, मैंने कान लगा के सुना तो अल्लाह के प्यारे नबी कह रहे थे, अस्सलाता अस्सलाता वमा मलकत ईमानुकुम, ओ लोगो तुम नमाज का ख्याल रखना, ओ लोगो तुम नमाज की पाबंदी करना, और ऐ लोगो तुम अपने गुलाम और अपने लौंडी और अपने मातहतों का ख्याल रखना। इतनी मोहब्बत थी अल्लाह के नबी को नमाज से। जब आप टेंशन में होते थे तो आप बिलाल से कहते थे, या बिलाल अरिहना बिस्सला, है बिलाल जल्दी से अजान का टाइम हो जाए और नमाज का वक्त हो जाए, नमाज के जरिए हमें सुकून मिल जाए, है बिलाल जल्दी से हमें सुकून दे दो। आप नमाज का इंतजार किया करते थे मेरे भाई, आप जल्दी किसी पर बद्दुआ नहीं करते थे, मगर जंगे खंदक के मौके पर जब मुशरिकों से लड़ाई की वजह से असर की नमाज कजा हो गई और सूरज डूब गया तो मेरे नबी की जुबान से बद्दुआ के अल्फाज निकले और आपने फरमाया, मला अल्लाहु बुयूतहुम व कुबूरहुम नारा, अल्लाह ताला इनके घरों और इनकी कब्रों को जहन्नम की आग से भर दे, शगलूना अनिस सलातिल वुस्ता, इनकी वजह से हमारी असर की नमाज कजा हो गई। उम्मत को नबी से मोहब्बत का दावा है, लेकिन आज नमाज मस्जिदों में नमाज ही नहीं है मेरे भाई। और हम अपनी बात भी कर रहे हैं, इस मस्जिद में जितने लोग बैठे हैं हम अपनी बात भी कर रहे हैं, जो हमारा एक दावा है ना कि साहब हम बिदत नहीं करते, हम शिर्क नहीं करते, हम फला फला काम नहीं करते, लेकिन हम हैं तो भाई कुरान और हदीस पर चलने का दावा है हमारा, मोहब्बत रसूल का दावा तो हमारा भी है, लेकिन हमारी मस्जिदों की नमाजियों की तादाद बता रही है कि दावा सिर्फ जुबानी है, सिर्फ जुबान से दावा है नबी से चाहने का, वरना मस्जिदों की ये हालत ना होती, नमाजियों की ये हालत ना होती। वो नबी हमसे इतना प्यार करते थे, उस नबी की आंखों में आंसू तब भी आए थे जब आप अपनी मां की कब्र पर गए थे। सही मुस्लिम के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी अपनी मां की कब्र पर जाते हैं, सहाबा भी आपके साथ हैं, मां जिसको 6 साल की उम्र में आपने खो दिया था, पैदा हुए तो बाप का साया नहीं था,
आपने यतीमी का दाग सहा था, यतीमी का दर्द सहा था, आपसे ज्यादा यतीम के जज्बात को कौन समझ सकता था। माँ की कब्र पर गए, माँ की ममता याद आई, अपने बचपन का जमाना याद आया, 6 साल की उम्र में जब माँ को खोया था वो वक्त आपको याद आया, आपकी आंखों से आंसू बहने लगे और सहाबे किराम भी अपने नबी को रोता हुआ देख करके रोने लगे। और उसी मौके पर अल्लाह के नबी ने फरमाया, ओ लोगो, मैंने अपने रब से ये इजाजत मांगी थी कि मैं अपनी माँ के लिए मगफरत की दुआ करना चाहता हूं, लेकिन मेरे रब ने अपनी माँ के लिए मगफरत की दुआ करने की इजाजत मुझे नहीं दी। लेकिन जब मैंने अपनी माँ की कब्र पर आने की मैंने इजाजत मांगी तो माँ की कब्र पे जाने की मुझे इजाजत मिली है। अगर आज हमारे माँ बाप तौहीद पर दुनिया से जाते हैं, ईमान पर दुनिया से जाते हैं, तो कम से कम हम जब दुआ के लिए हाथ उठाते हैं तो हम ये तो कह सकते हैं, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, के परवरदिगार हमारे माँ बाप पर तू रहम फरमा जिस तरीके से उन्होंने बचपन में मुझे पाला। मेरे भाइयों, ये इतनी बड़ी नेमत है कि आप इसको सोच नहीं सकते। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बाप के लिए मगफरत की दुआ नहीं कर सकते, नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे के लिए मगफरत की दुआ नहीं कर सकते, हमारे प्यारे नबी अपनी माँ के लिए और अपने चचा अबू तालिब के लिए मगफरत की दुआ नहीं कर सकते। अगर हमारे ये करीबी रिश्तेदार और हमारे हमारी माँ और हमारे बाप अगर तौहीद और ईमान पर दुनिया से गए हैं तो ये हमारे लिए खुशनसीबी की बात है कि कम से कम हम उनकी मगफरत की दुआ तो कर सकते हैं। अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू बह रहे अपनी माँ की कब्र पर। आज माँ जिंदा रहती है तो माँ के और बाप के एक वक्त का खाना हमें भारी गुजरता है। माँ बेचारी तरसती रहती है पैसे पैसे के लिए, हमारी जेब से 10 रुपया भी नहीं निकलता कि माँ के हाथ पर रख दे कि माँ तुझे कोई जरूरत हो तो तू ले लेना। और माँ के मरने के बाद हम मस्जिदें बनवाते हैं, मदरसों में लाख लाख रुपये चंदे देते हैं और सदका करते हैं और खैरात करते हैं। जो सदका और खैरात आप अपनी माँ की तरफ से माँ के मरने के बाद करते हैं, काश आपने माँ की जिंदगी में उनकी खिदमत करके अपने आप को उसका हकदार बनाया होता। अल्लाह के नबी ने बद्दुआ की है, आपने फरमाया वो इंसान बर्बाद हो जाए जो अपने माँ बाप को बुढ़ापे की हालत में पाए और उनकी खिदमत करके अपने आप को जन्नत का हकदार न बना सके। आपने ये भी फरमाया कि 2 गुना ऐसे हैं जिनकी सजा अल्लाह ताला दुनिया ही में दे देता है, अल-बग्य व उकूकुल वालिदैन, किसी पर जुल्म करना और माँ बाप को सताना, माँ बाप को तकलीफ देना। माँ बाप का ख्याल रखो मेरे भाई। माँ बाप की बातें गलत हो सकती हैं, हो सकता है 4 बेटे हों और किसी एक बेटे की वो साइड ले लें, ऐसा भी हो सकता है, तब भी आपको बदतमीजी करने का हक नहीं। अल्लाह अकबर। जिंदगी के हम वो वाकयात आपके सामने बयान कर रहे थे जब आपकी आंखों से आंसू निकले थे और आपने देखा कि अल्लाह के नबी अपनी मां की कब्र पे जाकर के रो रहे हैं। मां बाप से मोहब्बत ये नबी ने हमें सिखाई है, इसलिए अपने मां बाप की जिंदगी में उनकी कद्र कीजिए। उनकी गलत बात के बावजूद, कभी कभी वो गलत भी हो सकते हैं, उनके फैसले गलत हो सकते हैं, उनकी बातें गलत हो सकती हैं, मगर आप उनके साथ बदतमीजी करें, उनसे रिश्ता तोड़ लें, उनसे कतई ताल्लुकी करें, इसकी इजाजत आपको इस्लाम नहीं देता। भाई मां बाप दुनिया का सबसे गलत काम क्या करेंगे? यही करेंगे कि शिर्क करने की आपको तालीम देंगे, उससे बड़ा तो कोई गलत काम नहीं हो सकता ना। लेकिन मां बाप अगर शिर्क करने की भी आपको तालीम दे तो कुरान क्या कहता है, वइन जाहदाका अला अन तुशरिका बी मा लैस लका बिही इल्मुन फला तुतिहुमा वसाहिबहुमा फिद्दुनिया मारूफा। तुम्हारे मां बाप अगर तुम्हें शिर्क करने का हुक्म दें तब भी तुम उनकी उनकी बात मत मानो, लेकिन तब भी तुम उनके साथ दुनिया में अच्छा सलूक करते रहो। तो माँ बाप के साथ हमें अच्छा सलूक करना चाहिए और अदना से अदना और मामूली से मामूली उनको तकलीफ पहुंचाने से परहेज करना चाहिए। एक और मौके पर अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू आए थे। इब्ने माजा की रिवायत है, एक अंसारी साहबी का जनाजा है, जनाजे को कब्र में उतारा जा रहा है, अल्लाह के प्यारे नबी अपने साहबा के साथ कब्र की एक साइड में बैठे हुए हैं, आपके इर्द गिर्द सहाबा भी घेर करके आपको बैठे हुए हैं
और आप बैठे बैठे कुछ सोच रहे हैं, आप कब्र के बारे में सोच रहे हैं, कब्र के अंदर के हालात के बारे में अल्लाह के नबी सोच रहे हैं, और अचानक आप रोने लगते हैं और इस कदर रोते हैं हत्ता बल्लत सरा, आपके आंसुओं से वहां की जमीन तर हो जाती है, वहां की जमीन भीग जाती है, और आप अपने सहाबा से कहते हैं लिमिसले हाजा फअइदु या इख्वानी, ऐ मेरे सहाबा इस कब्र की तुम तैयारी करो, यहां तुम सबको आना है, यहां तुम सबको झेलना है, इन हालात को तुम्हें देखना है, ऐ मेरे सहाबा इस कब्र की तुम तैयारी करो। आज हमारे हालात ये हैं कि कब्रिस्तान में बैठकर के लोग जुआ खेलते हैं, कब्रिस्तान में बैठकर के शराब पीते हैं, कब्रिस्तान में बैठकर के गालियां बकते हैं, कब्रिस्तान में बैठकर के गीबत करते हैं। इंसान इतना सख्त दिल हो चुका है, इंसान का दिल इतना मुर्दा हो चुका है मेरे भाई। अल्लाह के नबी ने अपनी उम्मत से फरमाया कि मैंने तुमको कब्रों की जियारत से मना किया था, कब्रिस्तान जाने से मना किया था, लेकिन तुम कब्रिस्तान जाया करो, अब मैं तुमको इजाजत दे रहा हूं। फइन्नहा तुरिक्कुल कुलूब, इसलिए कि कब्रिस्तान जाने से तुम्हारे दिल के अंदर नरमी पैदा होगी, तुम्हारी आंखों से आंसू पैदा हो, आंसू निकलेंगे, व तुज़क्किरुकुमुल आखिरा, और कब्रिस्तान जब तुम जाओगे और कब्रों को तुम देखोगे तो तुम्हें आखिरत की याद आएगी, तुम्हें अपना अंजाम याद आएगा। मगर आज अफसोस, जनाजे देखकर और कब्रें देख करके भी हमें और आपको अपना अंजाम याद नहीं आता। यही कब्र का मंजर है। अल्लाह के नबी खच्चर के ऊपर सवार होकर के आप जा रहे थे, सही मुस्लिम की रिवायत है, अचानक आपका खच्चर भिदकने लगा, आपने पूछा कि ये कौन सी जगह है, फरमाया गया यहां पर छह कब्रें हैं, आपने पूछा किसकी कब्र है, बताया गया कि मुशरिकों की कब्र है, आपने फरमाया इन हाजिल उम्मत तुबतला फी कुबूरिहा, मेरी उम्मत को कब्र के अंदर आजमाया जाएगा, और अगर मुझे इस बात का डर ना होता कि तुम अपने मुर्दों को दफन करना बंद कर दोगे तो मैं अल्लाह से दुआ करता और अल्लाह तुम्हें अजाब कब्र की आवाज सुना देता, मगर तुम अजाब कब्र की आवाज को सुन लेते तो अपने मुर्दों को तुम दफन कर देना करना बंद कर देते। इस डर से मैंने तुमको कब्र की आवाज नहीं सुनवाई, वरना मैं अल्लाह से दुआ करता और तुमको कब्र की अजाब की आवाज सुनाई देती। मेरे भाइयों, आज इंसान इस कदर सख्त दिल हो चुका है कि कब्र को देखकर और मौत को देखकर के भी उसको मौत की याद नहीं आती और उसकी आंखों से आंसू नहीं। एक दो वाक्य और सुना करके मैं बात अब खत्म करूंगा। अल्लाह के नबी की जिंदगी में ऐसे बहुत सारे वाकयात हैं जब आपकी आंखों से आंसू बहे। सही इब्ने हिब्बान की रिवायत है, अल्लाह के प्यारे नबी रात में अपनी बीवी आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास हैं, तहज्जुद का टाइम है, आप हजरत आयशा से कहते हैं जरीनी अतअब्बद ले रब्बी, आय आयशा मुझे जाने दो, मैं अपने रब की इबादत करना चाहता हूं, मैं तहज्जुद पढ़ना चाहता हूं। हजरत आयशा कहती हैं या रसूल अल्लाह इन्नी उहिब्बु कुर्बक, आय अल्लाह के नबी मैं चाहती हूं कि आप मेरे करीब रहें, मेरे पास रहें, वो उहिब्बु मा यसुरुक, लेकिन मैं ये भी चाहती हूं कि जिसमें आप खुश हैं मैं उसमें खुश रहूं। आय अल्लाह के नबी मैं तो यही चाहूंगी कि आप मेरे पास रहें, लेकिन अगर आप तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, आप इबादत करना चाहते हैं तो आप बेशक जा सकते हैं। हदीस के अल्फाज हैं फकाम फततहरा, अल्लाह के नबी उठते हैं, वजू करते हैं, पाकी हासिल करते हैं और आप खड़े होकर के तहज्जुद पढ़ने लगते हैं और अपनी उस तहज्जुद की नमाज में अल्लाह के नबी इस कदर रोते हैं, इस कदर रोते हैं, हत्ता बल्ला हिजरुहु, आपका पूरा कपड़ा और आपका दामन आंसुओं से भीग जाता है, रात भर आप रोते रहते हैं, यहां तक के फजर का वक्त आ जाता है। हजरत बिलाल आते हैं और अल्लाह के नबी को रोता हुआ देख करके कहते हैं कि ऐ अल्लाह के नबी आप इस कदर क्यों रो रहे हैं, आप तो अल्लाह के आखिरी नबी हैं, आप तो बख्शे बख्शाए, आपको रोने की क्या हाजत, आपको रोने की क्या जरूरत है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अफला अकुनु अब्दन शकूरा, ऐ बिलाल अगर अल्लाह ने मुझे अपना आखिरी नबी बनाया है, अगर अल्लाह ने मुझे ये मकाम दिया है, तो क्या मैं अपने रब का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, क्या मैं अपने रब का शुक्रिया ना अदा करूं। ऐ बिलाल आज की रात अल्लाह ताला ने मेरे ऊपर कुछ ऐसी आयतें उतारी हैं कि जो उन आयतों को पढ़ेगा और उनके ऊपर गौर नहीं करेगा तो वो बर्बाद हो जाएगा। ये कौन सी आयतें हैं? सूरह आले इमरान की आयतें, जरा आप जाकर के उसको पढ़िएगा और गौर कीजिएगा। उन आयतों में अल्लाह ने फरमाया इन फी खल्क़िस समावाति वल अर्ज़ वक्तिलाफ़िल लैल
लिवन नहार इला आयात लिउलिल अलबाब, बेशक जमीन व आसमान की पैदाइश के अंदर और रात और दिन की गर्दिश और रात और दिन के आने जाने के अंदर अकलमंदों के लिए निशानियां हैं। अकलमंद कौन लोग हैं? अल्लज़ीन यज़कुरून अल्लाह क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम, जो खड़े होकर के भी अल्लाह को याद करते हैं, जो बैठ करके भी अल्लाह को याद करते हैं, जो लेट करके भी अल्लाह को याद करते हैं। व यतफक्करून फी खल्क़िस समावाति वल अर्दी, और जमीन व आसमान की पैदाइश के ऊपर गौर करते हैं, और जब गौर करते हैं तो इस नतीजे पर पहुंचते हैं, रब्बना मा खलक्ता हाजा बातिला, हाय अल्लाह तूने इतनी लंबी चौड़ी दुनिया बेमकसद तो नहीं बनाई है, तूने इस कायनात को बेकार तो नहीं बनाया है। सुबहानका, हाय अल्लाह तू पाक है, फकीना अजाब अन्नार, हाय अल्लाह तू जहन्नम के अजाब से हम सबको बचा ले। मेरे प्यारे साथियों, ये सूरह आले इमरान की वो आयतें हैं, अल्लाह के नबी ने फरमाया जो इन आयतों को पढ़े और इनके ऊपर गौर न करे वो बर्बाद हो जाएगा। तो प्यारे नबी तहज्जुद की नमाज में भी रोया करते थे, जब अल्लाह के नबी नमाज की हालत में रोया करते थे, सहाबा कहते हैं कि आपके सीने से इस तरीके से आवाज आया करती थी का अजीजिल मिर्जल, जैसे बर्तन हांडी, हांडी में कोई सामान रख करके हांडी पक रही हो, बर्तन के अंदर कोई सामान रख करके पकाया जा रहा हो, उस तरीके की आवाज अल्लाह के नबी के सीने से आया करती थी। आप अल्लाह की बारगाह में रोया करते थे, नमाज की हालत में आप रोया करते थे। एक और मौके पर अल्लाह के नबी रोए थे, सही इब्ने हिब्बान की यह भी रिवायत है, एक सहाबी अल्लाह के नबी के पास आते हैं, अय अल्लाह के नबी हम लोग दौरे जाहिलियत में बहुत सारे गलत काम करते थे, बुतों की इबादत करते थे, मुर्दार खाते थे, और अय अल्लाह के नबी हम दौरे जाहिलियत में अपने बच्चों को कत्ल भी कर दिया करते थे, अपने बच्चों को मार डाला करते थे। मेरी एक बेटी थी, वो बेटी मुझे बहुत प्यारी थी, मैं जब भी उसको बुलाता था वो दौड़ी दौड़ी मेरे पास आती थी। हाय अल्लाह के नबी, एक दिन मैंने अपनी उस बच्ची को बुलाया, वो खुश होकर के मेरे पास आई, मैं उसको घर के बाहर लेके गया, और घर से कुछ दूरी पर जाने के बाद एक कुएं के पास मैं पहुंचा, फतरद्दैतु हाफिल बीरी, मैंने उस बच्ची को, अपनी बेटी को उस कुएं के अंदर ढकेल दिया, अपनी ही लगते जिगर को, अपनी ही बेटी को मैंने कुएं के अंदर डाल दिया, और अल्लाह के नबी आखिरी लफ्ज जो मेरी बेटी के मुंह से निकला, जो आज तक मेरे कानों में गूंज रहा है, वो बेटी ये कह करके दुनिया से चली गई, या बता या बता या बता, अय अब्बा जान ये क्यों कर रहे हैं, अय अब्बा जान मेरा कसूर क्या है, वो अब्बा जान कहते हुए दुनिया से चली गई। अय अल्लाह के नबी, आप ये कहते हैं कि इस्लाम लाने के बाद सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, क्या मेरा ये गुनाह भी माफ हो जाएगा? सहाबी ये बयान करके रोने लगते हैं, और अल्लाह के नबी की तरफ जब नजरें उठा करके देखते हैं, अल्लाह के नबी भी जारो कतार रो रहे हैं और आपकी आंखों से भी आंसू बह रहे हैं। सहाबे किराम उस सहाबी को डांटने लगते हैं और कहते हैं, अहज़नता रसूल अल्लाह, तूने अल्लाह के रसूल को गमगीन कर दिया, तूने अल्लाह के रसूल को सदमा पहुंचाया। अल्लाह के नबी ने कहा, नहीं नहीं कोई बात नहीं, ये तो अपने दिल का दुखड़ा सुना रहे थे, ये तो अपनी दास्तान सुना रहे थे, इनको पूरा हक है, रहने दो, इनको मना मत करो। उसके बाद अल्लाह के नबी ने उस सहाबी से फरमाया, ऐ मेरे सहाबी, इन्नल्लाह वज़ा अन्नी अल-जाहिलिया, अल्लाह ताला ने दौरे जाहिलियत के तमाम गुनाह माफ कर दिए, फस्तानिफिल अमला, अब यहां से तुम नए तरीके से जिंदगी शुरू करो, नए सिरे से तुम अमल शुरू करो, अब तक तुमने जितने गुनाह किए अल्लाह सबको माफ कर देगा। मेरी माएं और बहनें, सिर्फ इस एहसान को याद करने के इस्लाम ने उनको जीने का हक दिया है, वरना दुनिया तो इतनी जालिम थी कि बेटी को जीने का हक नहीं दिया जाता था, बेटी को मार डाला जाता था। इस्लाम ने औरत को जीने का हक दिया है, उसको मां के रूप में यह मकाम दिया कि उसके कदमों के नीचे जन्नत है, उसको बेटी के रूप में यह मकाम दिया कि बेटी आती है तो मां बाप को जहन्नम से बचाने के लिए आती है, वो बीवी की शक्ल में है तो शौहर को सुकून पहुंचाने का जरिया बनती है। मेरी प्यारी माओ और बहनों, अगर सिर्फ इस एहसान को आप याद कर लें तो आप कभी इस्लाम के ऊपर कोई एतराज न करें, बल्कि इस्लाम के एहसान को आप अपने ऊपर तस्लीम करें। आप सोचिए, उस सहाबी आकर के जब अपनी बेटी की मौत का और अपनी बेटी के को मारने का जब वाक्य बयान करते हैं, अल्लाह के नबी की आंखों से आंसू बहने लगते हैं। एक आखिरी वाक्य सुना करके मैं बात खत्म कर रहा हूं। एक मर्तबा हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला घर से निकले,
बहुत भूखे प्यासे, भूख से निढाल होकर के घर से निकले। जब घर के बाहर निकले तो हजरत अबू बकर सिद्दीक से मुलाकात हो गई। अबू बकर सिद्दीक ने पूछा कि उमर, इतनी दोपहर के टाइम और इस टाइम आप अपने घर से निकले, क्या बात है? हजरत उमर कहने लगे, वल्लाही मा अखरजनी इल्लल जू, ऐ अबू बकर अल्लाह की कसम मैं भूख की वजह से निकला हूं। हजरत अबू बकर कहने लगे, ऐ उमर मेरा भी यही हाल है, मैं भी भूख से निढाल होकर के घर से निकला हूं। दोनों लोग भूखे प्यासे। थोड़ी देर के बाद अल्लाह के प्यारे नबी, आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाहर निकले। अबू बकर और उमर से मुलाकात हुई। आपने पूछा कि क्या बात है, इस टाइम क्यों निकले हो? कहा, अल्लाह के नबी हमें भूख ने निकाला है, भूख की वजह से निकले। अल्लाह के प्यारे नबी ने फरमाया, अबू बकर ए उमर, वल्लाही मा खरजनी इल्लल जू, तुम्हारे नबी भी इसी भूख से बेहाल होकर के निकले। मेरे नबी ने ऐसा कभी नहीं किया कि आपने पेट भर के खाना खाया और आपके सहाबा भूखे रहे हो। अगर सहाबा ने पेट पर एक पत्थर बांध आए तो मेरे नबी ने अपने सी अपने पेट पर दो दो पत्थर बांधे। गजवे खंदक के मौके पर जब खंदक खोदी जा रही थी, अल्लाह के नबी अपने कंधे पर पत्थर उठा उठा करके ला रहे थे। आपने हर मिशन में अपने सहाबा का साथ दिया है। अबू बकर और उमर भूखे प्यासे निकले हैं, अल्लाह के नबी कहते मैं भी भूखा प्यासा हूं। फिर आप कहते हैं कि चलो अबू अय्यूब अंसारी के घर चलते हैं। अबू अय्यूब अंसारी ये कौन साहबी हैं? ये वो साहबी हैं, जब अल्लाह के नबी मदीना पहुंचे थे तो सबसे पहले इन्हीं के घर पे आप ठहरे थे और इन्होंने अल्लाह के नबी की मेहमान नवाजी की थी। अल्लाह के प्यारे नबी की आदत थी, आप रोजाना एक टाइम उनके घर जाया करते थे, खजूर खाते थे, पानी पीते थे, उनके घर में आप नाश्ता पानी करते थे। लेकिन आज बिल्कुल अलग टाइम था, दोपहर के खाने का टाइम था। अल्लाह के प्यारे नबी अबू अय्यूब अंसारी के घर पहुंचे। अबू अय्यूब अंसारी खजूर के खेत में काम कर रहे थे और घर पर उनकी बीवी उम्मे अय्यूब थी। उम्मे अय्यूब ने दरवाजा खोला, देखा अल्लाह के नबी हैं, कहने लगी, मरहबम बे रसूलिल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल आपका आना मुबारक हो, खुशामदीद आपका आना मुबारक हो और आपके सहाबा का आना मुबारक हो। इतने में हजरत अबू अय्यूब अंसारी को भनक लग गई, वो भी जल्दी जल्दी दौड़े दौड़े आए और अल्लाह के नबी को देखा और कहा, ऐ अल्लाह के नबी आपका आना मुबारक हो, बताएं मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ। अल्लाह के नबी ने कहा कि अबू अय्यूब बहुत तेज भूख लगी है, कुछ खाने का ले आओ। अबू अय्यूब अंसारी दौड़े दौड़े जाते हैं और अपने खजूरों के बाग से गुच्छा खजूरों का लेके आते हैं। उसमें तर खजूर भी है, उसमें सूखी खजूर भी है, उसमें हर वैरायटी की खजूर वो ला करके अल्लाह के नबी को दे देते हैं। उसके बाद एक बकरी जबा करते हैं और बकरी का आधा गोश्त वो भून देते हैं और आधे गोश्त का सालन बना देते हैं और बीवी से कहते, तू जल्दी से रोटी बना दे, अल्लाह के नबी हमारे घर में मेहमान बन के आए हैं। अभी अल्लाह के नबी भूखे थे, अबू बकर भी भूखे थे, उमर भी भूखे थे। अब दुनिया जहान की खाने पीने की चीजें आपके सामने हाजिर हैं, कई तरीके की खजूरें भी हैं, ठंडा ठंडा पानी भी है, भुना हुआ बकरी का गोश्त भी है और सालन वाला गोश्त भी और रोटी भी है। ये सारी खाने पीने की चीजें जब अल्लाह के नबी देखते हैं, आपकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं और अल्लाह के नबी कहते हैं, ओ मेरे सहाबा, ये गोश्त थोड़ा सा फातिमा के घर भी भिजवा दो, मेरी बेटी फातिमा के घर भी भिजवा दो, अब लिख फातिमता, ये गोश्त थोड़ा सा फातिमा के घर भी भिजवा दो, उसने कई दिनों से गोश्त नहीं खाया है। ओ लोगो, हमारे नबी के अहले बैत ने और आपके घर वालों ने भी बड़ी तकलीफें सही हैं, बड़े सदमे से हैं, बड़े फाके से हैं, इस्लाम इस तरीके से नहीं बड़ी कुर्बानियों के बाद हम तक पहुंचा है। उसके बाद अल्लाह के नबी ने जब हजरत फातिमा के घर पे गोश्त भिजवा दिया गया, आपने अपने सहाबा से कहा कि ठंडा ठंडा पानी है, खजूरें हैं, गोश्त है, रोटी है, ऐ मेरे सहाबा, ये वही नेमतें हैं जिन नेमतों का अल्लाह ताला क़याम से हिसाब लिया जाएगा और जिन नेमतों के बारे में अल्लाह ने कुरान में फरमाया, लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, मेरे बंदो तुमसे क़यामत के दिन नेमतों का सवाल किया जाएगा, नेमतों का हिसाब तुमको अल्लाह की बारगाह में देना पड़ेगा। ये कहकर के अल्लाह के नबी रोने लगते हैं। मेरे अजीज साथियों, आज अल्लाह ने हमको बहुत सारी नेमतों से नवाजा है,
हमारे पास रहने को अच्छा मकान है, खाने को अच्छा खाना है, घर में अपने बाल बच्चों के साथ हम सुकून से रहते हैं, ये यकीनन ये बहुत बड़ी बड़ी नेमतें हैं। मगर इन नेमतों का मजा लेते हुए कभी कभी हमें ये सोचना चाहिए कि अल्लाह के यहाँ हमें इन नेमतों का हिसाब भी देना है। जितनी इंसान को नेमतें और आसानी मिलेगी उतना अल्लाह ताला के यहाँ उसको हिसाब भी देना है, ये बात हमेशा उसके सामने रहनी चाहिए। ये रसूल अकरम की सीरत के चंद ऐसे वाकयात जब आपकी आंखों से आंसू निकले थे मैंने आपके सामने बयान किए हैं, इस उम्मीद के साथ कि हम और आप भी अपने जिंदगी में अल्लाह के खौफ से अपनी आंखों को हम रोने पर आमादा करेंगे और तन्हाई में कुछ ऐसे औकात निकालेंगे जब हम अपने गुनाहों को याद करके अल्लाह की बारगाह में तौबा और इस्तिग़फ़ार करेंगे और रोएंगे। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सबको अपने नबी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमें अपने प्यारे नबी की इत्तबा करने की तौफीक अता फरमाए। जो हमें बीमार हैं अल्लाह उनको शिफाए कामिल अता फरमाए। जो रोज़ी रोटी से परेशान हैं अल्लाह उनके कारोबार में बरकत नसीब फरमाए। जो हमारे मरहूमीन तौहीद पर दुनिया से गए हैं अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए, उनकी खताओं को दरगुजर फरमाए। अल्लाह हम में से जिनके वालिदैन बाहयात हैं उनको अपने वालिदैन की खिदमत की तौफीक बख्शे। जिनके वालिदैन दुनिया से जा चुके हैं अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए। अल्लाह हमारे मुल्क की हिफाजत फरमाए, हमारे मदरसों की हिफाजत फरमाए, हमारे उलमा की हिफाजत फरमाए। अल्लाह हम सबको शरीरों के शर से जालिमों के जुल्म से महफूज रखे और जब तक हमें दुनिया में जिंदा रखे इस्लाम पर जिंदा रखे और हम सबका खात्मा ईमान पर हो। आमीन। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।